मैं पानी पूरी हूँ, सड़क का खतरा। गंदे पानी से पेट खराब करता हूँ। बैक्टीरिया और इन्फेक्शन फैलाता हूँ। मैं मोमोज हूँ, सड़क का रहस्य मैं मीट से बना हूँ। खराब तेल और बैक्टीरिया फैलाता हूँ। मुझसे दूर रहो। मैं मैगी हूँ, केमिकल का राजा। हानिकारक केमिकल से भरी हूँ, नमक और प्रिजर्वेटिव से नुकसान। मैं वड़ा पाव हूँ, तुम्हारा दुश्मन। मैं तुम्हारी नसों को ब्लॉक करता हूँ, मोटापा और बीमारी फैलाता हूँ। मुझसे दूर रहो। हम हैं स्ट्रीट फूड के खतरे, रोज खाने से बीमारी, हम मिलकर और खतरनाक। अपने उन दोस्तों को शेयर करो जो ये खाते हैं।